गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल। कैसे हो आप सभी? होप है कि सारे आप अच्छे ही होंगे। और आज की जो वीडियो है वो इस कस्टम पीसी के ऊपर है जो मैंने अभी हाल ही में बनवाया था। और आज की जो इस वीडियो में कंटेंट रहेगा, इस पीसी की असेंबलिंग रहेगी, प्लस लास्ट में इस वीडियो के मैं आपको बताऊंगा कि पर कंपोनेंट मुझे क्या प्राइस रहा था। अप्रोक्स नहीं बता पाऊंगा, रीजन में इसके प्राइस जो है काफी फ्लक्चुएट हो रहे हैं डेली बेसिस पे। कभी अप जाते हैं, कभी डाउन जाते हैं किसी वेरिएशन में। सो वो आपको वेरी करेंगे कि आपकी करंट मार्केट में क्या प्राइस चल रहा है उसका। सो वो आप मार्केट से पता कर सकते हो। तो करते हैं जल्दी से कंटेंट को शुरू। Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. सो आपने अभी इसकी असेंबलिंग की वीडियो देख ही ली है। तो अभी मैं इसके कंपोनेंट का प्राइस बताऊंगा, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था। सो इसमें जो सबसे पहली थी मेरी कैबिनेट थी, वो एंटेक की है, जो मुझे कॉस्टिंग करती है अराउंड 6000 के आसपास। उसके बाद मैंने मदरबोर्ड से लगवाया था, वो ओरस का लगवाया था X570। और ये 3 एडिशन में आता है। एक तो सिंपल आपका ओरस 570 आता है इलाइट, उसके बाद आता है प्रो, उसके बाद आता है प्रो वाईफाई। सो मैंने प्रो वाईफाई लगवाया है जिसकी कॉस्टिंग अराउंड मुझे 26,000 के आसपास है। प्रोसेसर जो मैंने यूज किया था वो मैंने AMD का यूज किया है 5800 XT, जिसकी कॉस्टिंग मुझे उस टाइम पे 37,000 के आसपास की पड़ी थी। रैम जो इसमें मैंने लगवाई थी वो लगवाई थी 32 GB, और उसकी जो स्पीड थी वो 32 मेगाहर्ट्ज की है, जिसकी कॉस्टिंग मुझे लगभग 16,000 के आसपास की पड़ी है। ग्राफिक कार्ड जो मैंने इसमें लगवाया था वो लगवाया था 3060 Ti है। गैलेक्स का यूज किया है। उस टाइम पे मुझे आपका गीगाबाइट का नहीं मिला, अदरवाइज मैं गीगाबाइट का ही प्रेफर करता। सो उसकी मुझे कॉस्टिंग पड़ी 65,000 के आसपास। पावर सप्लाई जो मैंने लगवाई है वो 6000 के आसपास की है। सैमसंग की SSD 980 लगवाई है, जिसकी कॉस्टिंग मुझे 12,500 की पड़ी है। और आपका जो इसमें मैंने 2 LCD पैनल यूज किए हैं, एक तो मेरा दोनों ही LG के हैं, एक 24 इंच का, एक मेरा 32 इंच का। 24 इंच वाला मैंने उस टाइम लोकल मार्केट से ही लिया था, जिसकी कॉस्टिंग मुझे 10,500 पड़ी है। और 32 इंच वाला मैंने ऑनलाइन ऑर्डर किया था, ये मुझे ऑफर के साथ मिल गया था। एक्चुअल प्राइस इसकी उस टाइम पे 26,000 थी, और मुझे ऑफर प्राइस के साथ ये 22,500 का पड़ा। सो इसके साथ मदरबोर्ड और जो मेरा माउस है वो लॉजिटेक का यूज कर रहा हूँ, वो मैंने लोकल मार्केट से ही परचेज किया था। अराउंड उस टाइम मुझे 850 रुपए की किट ही पड़ गई थी। सो ये थी आज की वीडियो। होप है कि आपको सबको अच्छी लगी होगी, और अगर अच्छी लगी हो तो एक लाइक का बटन जरूर दबा देना, और मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में।